Hello everyone, this is our English class and today we will continue with the chapter. Najat thought that the Kelly Shah's waist cloth was with its black and white checks looked like a chessboard. Najat jo hai soch raha hai ki Kelly Shah ke jo kamar banda hua kapda hai jisme black and white checks hai wo ek chessboard ki tarah hai. He would have to make his moves carefully. Usko jo bhi bolna hai wo bahut hi savdhani purvak bolna hai. He showed the gold bracelet. Usne dikhaya gold ka bracelet. I have come for the cloves. चचा जान एंड आई शैल पे इन गोल्ड. अब वो बोल रहा है कि मैं यहाँ पे क्लोव्स लेने आया हूँ चचा जान और मैं आपको सोने से पे करूंगा. The next 2 days Kelly Shah was busy buying clothes and arranging to get Ala Rakha grazed a few miles away by a cowherd. कुछ दो दिन Kelly Shah जो है वो बिजी रहता है क्लोव्स खरीदने में और अरेंज करता है Ala Rakha को चराना है जो वो दूर के काउ हर्ड जहाँ पे काउस को रखा जाता है वहां पे उसको चढ़ने देता है. अदरवाइज द प्रेजेंस ऑफ अ स्ट्रेंज कैमल वुड हैव लेट लूज अ बैबल ऑफ द टंग्स. अगर ऐसा वो नहीं करता तो ये अजीब तरह का जो कैमल है इसके बारे में जगह जगह जब सब जगह बातें होने लगती. Najab slept in the cattle shed in the evening and slipped into Fatima's room late at night. Najab jo hai cattle shed mein rehta tha evening tak aur fir dheere se Fatima ke kamre mein chala jata tha. They want me to marry Mehfooz Ali, she told him. Ab wo usse bata rahi hai ki wo mujhe meri shaadi Mehfooz Ali se karana chahte hain. He is related to us from my mother's family. Wo hamare rishtedari mein hi hai meri mata ji ke side se. The way he stammers, you should hear him. Arjun start mimicking him the moment they set eyes on him. अब ये यहाँ पे बता रही है कि वो हकलाता है और तुम्हें सुनना चाहिए और उसकी वो नकल उतार के बताने लगती है. It is just a step removed from being hounded like a madman and pelted with stone. और एक ऐसा लगता है कि जैसे कि वो एक ही स्टेप अलग दूर है, एक ही कदम दूर है कि इस तरह के व्यक्ति से जो पागल है और जिसके ऊपर स्टोन जो स्टोन्स फेंकेगा. Has it never occurred to you to take a ride on Ala Rakha across the run? अब वो बोलता है कि तुम्हारी कोई इच्छा नहीं थी कि तुम रन के पार करके दूसरी तरफ जाओ. She had kept silent and silence was assent. It was as simple as that. वो चुप रहती है और चुप रहना ही उसका जवाब हो जाता है और वो इतना ही आसान था. The first lurch of the camel next evening and they were off. पहली बार बैठता कैमल पे और फिर वो दूसरी शाम को मतलब चले जाते हैं. He had waited with his camel at the outskirts of the village and she had slipped out after her father had started snoring. वो वेट कर रहा होता है कैमल पर विलेज के बाहर और वो अपने पिताजी के सोने के बाद में ही जैसे वो खर्राटे भरने लगते हैं वैसे ही वो निकल के आ जाती है. The moment was too big for them and they did not speak. ये क्षण बहुत बड़ा था उनके लिए और वो बात नहीं करते, बोलते नहीं है. It was only in passing that she thought of the village she was leaving for good. और पास करते हुए उसको ये ख्याल आता है कि विलेज छोड़ना उसके लिए अच्छा है. As for quitting one country and entering another, she never gave it a thought. उसने कभी भी इस विषय में नहीं सोचा था कि एक कंट्री छोड़ के दूसरी कंट्री में उसको जाना होगा. Where did one have the time for Pakistan and Hindustan when one was eloping with one's love and crossing the desert which divided both physically and symbolically the two countries? कहाँ समय है किसी के बारे में सोचने के लिए, कौन सा पाकिस्तान कौन सा हिंदुस्तान जो पूरे गोते लगा रहा है, खोया हुआ एक प्यार में और क्रॉस कर रहा है डिवाइड मतलब एक डेजर्ट को क्रॉस कर रहे हैं जो बेसिकली एक बॉर्डर लाइन की तरह है फिजिकली भी और सिम्बॉलिकली भी दो कंट्रीज के बीच में. For her it meant just a shift in the dialect of smear kachhi added and a little of sindhi sent papered away. उसके लिए सिर्फ एक बोली में जो लोकल बोली होती है उसमें शिफ्ट था जो कच्ची से हट करके एक सिंधी जो है वो आई है, यानी कि लैंग्वेज चेंज हुई है. एंड द कैमल लर्ज्ड एंड बम्प्ड डाउनवर्ड्स एंड नजब ड्रॉप हिम हार्ड. कैमल झुकता है, चलता है, आगे बढ़ता है, नजब उसको अच्छे से चलाता है. बाय द टाइम दे रीच सरबेला शी वाज एग्जॉस्टेड एंड फेल एस्लीप. जैसे ही वो सरबेला पहुंचते हैं वो पूरी थक चुकी होती है और वो सो जाती है. She woke up in the afternoon to find the sky overcast. वो उठती है दोपहर में और देखती है ऊपर आसमान को. It turned ominous in the evening with the depth upon depth of dark-edged nimbus gathering at the summons of a storm god. जब वो उठती है तो देखती है कि जो स्काई है वो पूरा घिर चुका है बादलों से, जैसे कि उपदेश दिया हो तूफान के देवता ने कि बरसना है. Another night they journeyed facing the wind which hurled the sand in their faces. दूसरी रात जो है वो यात्रा करते हैं जब उनकी उनको सामना करना पड़ता है मिट्टी के तूफान का, यानी कि सैंड स्टॉर्म का. As they neared
खबड़ा द थंडर स्टार्टेड रोलिंग एंड नेवर बेरिटिंग क्रॉस द स्काईज. अब जैसे ही वो खावड़ा की तरफ पहुंचते हैं तो थंडर बिजली चमकने लगती है और पूरा आसमान जो है उससे भर जाता है. थ्री टाइम्स ड्यूरिंग द नाइट आफ्ताब हैड ओपन द डोर थिंकिंग हिज सन हैड कम. तीन रात हो गई है जब आफ्ताब दरवाजा खोलता है रात में कि उसे उम्मीद होती कि इसका बेटा आ जाएगा. बट इट वॉज ओनली द विंड नॉकिंग अगेंस्ट द डोर. लेकिन वो सिर्फ हवा होती है जो दरवाजा बजा रही है. दिस टाइम द बैंगिंग वॉज परसिस्टेंट. इस तरह इस बार जो है दरवाजे का खटकना नॉर्मल था, मतलब कि लग रहा था कि वाकई में कोई खटखटा रहा है. व्हेन ही अनलैच्ड द डोर ही फाउंड आला रखा शाइनिंग अवे फ्रॉम अ स्ट्रीक ऑफ लाइटनिंग. जब वो दरवाजा खोलता है तो देखता है वो आला रखा दूर जो है खड़ा होकर शर्मा रहा है जो कैमल है. ह्यूज आइसोलेटेड ड्रॉप्स ऑफ रेन वर फॉलिंग किकिंग अप द डस्ट. और बड़ी बड़ी जो बारिश की बूंदे हैं वो गिर रही हैं और उस पर से डस्ट हटा रही हैं. आफ्ताब स्टील्ड हिमसेल्फ. आफ्ताब जो है वो वहां पर खड़ा हो गया, जम गया. ही वुड नॉट अलाउ एनी रिलीफ एनी एक्सप्रेशन ऑफ जॉय टू शो ऑन हिज फेस. वो बिल्कुल भी अलाउ नहीं कर रहा कि वो कितना रिलीफ फील कर रहा है वापस घर आकर के, ना ही उसके चेहरे पर कोई खुशी है. सन हैज यू ब्रॉट एनीथिंग ही आस्क्ड और आस्क्ड एन एज ऑफ आयरन डेलिबरेटली इंट्रोड्यूस्ड इनटू वॉइस. वो बोल रहा है अपने बेटे से क्या तुम कुछ लेकर के आए हो, और उसकी आवाज में जो है एक कड़कपन है. यस ही रिप्लाइड एज ही अशर्ड फातिमाइन. वो जवाब देता है यस, और उसी तरह फातिमा को इशारा करता है कि वो अंदर जाए. द रेन स्टॉर्म डाउन एंड स्वेप्ट अवे थ्री इयर्स ऑफ ड्रॉप. बारिश बंद हो जाती है और तीन साल से जो सूखा पड़ रहा था उसको रोक देती है. सो दैट्स ऑल फॉर टुडे. वी कंप्लीटेड दिस चैप्टर. प्लीज गो थ्रू द ग्लॉसरी. इट विल हेल्प यू टू अंडरस्टैंड दिस चैप्टर परफेक्टली.